आज हमारे साथ एक पेशेंट है, उनका कमर में दर्द है। परफेक्ट, रिलैक्स, वो रिलैक्स, बैम। तो अभी हम लोग थोड़ा सा मसल रिलीज कर रहे हैं, टेंडराइजिंग द मसल। मेरा काइंड ऑफ फेवरेट हैमर एंड चिजल, आपको तो पता ही होगा। दिस इज फ्रॉम बेस्ड ऑन कायरोप्रैक्टिक ड्रॉप टेबल। So thank you so much. Until next time, sayonara. Alvida.